We'll start next part of coordination compounds with isomerism. Now it's a small section but important with respect to the questions which are asked from this section. Now isomerism in general is a property of compounds having same molecular formula but different structural formula. Now basically when the structural formulas are different, the isomers are called structural isomers, or the isomerism is called structural isomerism. But when there is different arrangement in space, then the isomerism is called stereoisomerism, which are further classified into two types, that is geometrical and optical. ठीक है, सो अब यहाँ पर आई विल फर्स्ट स्टार्ट विद स्टीरियो आइसोमेरिज्म. सो स्टीरियो वर्ड इटसेल्फ इंडिकेट्स द थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट. सो व्हेनेवर देयर इज अ डिफरेंस इन थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट, वी हैव स्टीरियो आइसोमेरिज्म एंड इट्स क्लासिफाइड इनटू ज्योमेट्रिकल एंड ऑप्टिकल. एंड रिमेंबर, इफ यू आर आस्क्ड टू फाइंड आइसोमर्स फॉर अ पर्टिकुलर कंपाउंड, द ट्रिक इज टू ऑलवेज फाइंड फर्स्ट स्टीरियोइसोमर्स में ऑलवेज फर्स्ट फाइंड जी आई, देन उस जी आई के लिए ओ आई एंड देन एड अप टू गेट द टोटल आइसोमर्स. दिस आई विल डिस्कस विद द एग्जांपल्स, बट रिमेंबर द ट्रिक, ऑलवेज फाइंड जी आई, देन उन जी आई के लिए ओ आई एंड देन द टोटल आइसोमर्स शुड ऑलवेज बी फाउंड. दिस इज अ सीक्वेंस वी विल फॉलो. ओके, ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म वॉज रिलेटेड विद अल्कीन्स and the two isomers was called cis and trans. Cis is that isomer in which the atoms or groups are on the same side and trans mein on the opposite side. Ab yahan par in coordination compounds, when we are talking about GI ya geometrical isomerism, we'll not talk about atoms or groups, we'll replace that word with the ligands. And if the ligands are on the same side, it will be a cis isomer for the complex, and if the ligands are on the opposite side, it will be called as a trans isomer for the complex. ठीक है, geometric isomerism होने के लिए the ligands का relative position should be different from the other ligands. Ligands का relative position should be different from the other ligands. अब इसका मतलब क्या होता है? For that, I'll talk about the coordination number 4 and 6, which is the most common for the complex compound. The coordination number was related to the number of ligands which are bonded to the central metal atom. So generally we can have coordination number 4 or 6. A coordination number 4 mein the geometry or the complex would have a tetrahedral form, or it can also have a square planar form. Tetrahedral or square planar. So when we talk about coordination number 4, main do ki baat karunga. First is square planar, meaning all the four ligands will be in the same plane, and it can also be a tetrahedral, meaning they will be arranged at an angle of 109 degree 28 minutes. Now for this coordination number 4 and 6, 6 ke liye the complex will always have a geometry called octahedral, four in the plane, one above and one below. ठीक है, अब इस कोऑर्डिनेशन नंबर के लिए विल कंपेयर जी आई एंड ओ आई, जी आई एंड ओ आई. नाउ लेट्स अंडरस्टैंड फॉर द कोऑर्डिनेशन नंबर 4 व्हिच हैज अ स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री. ठीक है, उसका स्ट्रक्चर जनरली कैसा होगा? द सेंट्रल मेटल एटम विल बी इन द सेम प्लेन सराउंडेड विद द फोर लिगेंड्स एट एन एंगल ऑफ 90 डिग्री, ऑल आर एट 90 डिग्री. ठीक है, नाउ इफ आई टॉक अबाउट एडजेसेंट लिगेंड्स, दे मेक एन एंगल ऑफ 90 डिग्री, बट इफ आई टॉक अबाउट द ऑपोजिट लिगेंड्स, दे मेक एन एंगल ऑफ 180 डिग्री. मतलब द लिगेंड्स का रिलेटिव पोजीशन इज सेम और डिफरेंट? इट्स डिफरेंट, दैट इज व्हाई इट कैन शो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म. ठीक है, अब टेट्राहेड्रल में वी हैव अ टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट लाइक दिस, वेयर इन ईच ऑफ दीज लिगेंड्स, लेट्स से L1, L2, L3, L4 are at an angle of 109 degree 28 minutes. अब ये जो एंगल है वो tetrahedral एंगल, ये और ये ligand के बीच में एंगल 109 degree ही होगा, ये और ये ligand भी 109. All the angles with respect to any ligand, it will form the same tetrahedral angle. It's a symmetrical arrangement. मतलब क्या? The ligands का relative position with respect to one another
इज सेम, मतलब दिस कांट शो जी आई. मतलब सिंपली आई एम टेकिंग स्क्वायर प्लेनर में रिलेटिव पोजिशन अलग होने की वजह से इट कैन शो जी आई, बट टेट्राहेड्रल में इट विल नॉट बी एबल टू शो जी आई. ठीक है, अब ओ आई की बात करते हैं. तो स्क्वायर प्लेनर में ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ऑप्टिकल के लिए कंडीशन काइरल कार्बन. अब काइरलिटी जो है दैट इज रिलेटेड टू अटैचमेंट ऑफ फोर डिफरेंट लिगेंड्स और एटम्स और ग्रुप्स. ठीक है, दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन, इट शुड नॉट हैव एनी टाइप ऑफ सिमेट्री इन द मॉलिक्यूल. अगर मॉलिक्यूल में कोई भी तरह का सिमेट्री है तो वो कभी भी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं बता सकता. इसको मैंने एक वर्ड बोला था POS, प्लेन ऑफ सिमेट्री. प्लेन ऑफ सिमेट्री, अब इसका मतलब क्या, मान लो मैं वापस स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स की बात करता हूँ, अगेन विथ मेटल एम एंड द फोर लिगेंड्स. ठीक है, इफ आई जस्ट कट दिस इन दिस प्लेन, ठीक है, कंसिडर द लिगेंड्स एज द एटम्स और द स्फियर्स. ठीक है, इफ आई कट दिस अलोंग द हॉरिजॉन्टल प्लेन, विल इट हैव अ पॉज, अ सिमेट्री? यस, बिकॉज हाफ ऑफ द बॉल विल बी अबव, हाफ ऑफ द बॉल विल बी बिलो, एंड दे विल बी एग्जैक्टली आइडेंटिकल या सिमेट्रिकल. मतलब स्क्वायर प्लेनर में ओ आई, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म कभी भी नहीं आएगा, यानी यहां पर ओ आई नॉट पॉसिबल. ठीक है, टेट्राहेड्रल में इफ ऑल द फोर लिगेंड्स अटैच टू द सेंट्रल मेटल एटम आर डिफरेंट, देन इट शुड बी एबल टू शो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म. नाउ यहां पर थियोरेटिकली ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म होना चाहिए, बट अब तक कोई भी ऐसा कॉम्प्लेक्स नहीं है जिसके डेक्स्ट्रो और लेवो आइसोमर्स को रिजोल्व किया गया है, मतलब सेपरेट किया गया है. ठीक है, मतलब देर आर नो सच इंसिडेंसेस ऑफ द रिजोल्विंग ऑफ द स्टीरियो आइसोमर्स ऑफ दिस टाइप ऑफ टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस. सो थियोरेटिकली इफ आस्क्ड वी विल से दैट द टेट्राहेड्रल विल शो ओ आई, बट एज ऑफ नाउ कोई भी कॉम्प्लेक्स के लिए रेजोल्यूशन नहीं आया है, मतलब दे आर नॉट सेपरेटेड और नॉट रिजोल्व. ठीक है, सो इन दिस एंटायर पार्ट बेसिकली स्क्वायर प्लेनर में वी आर गोइंग टू कॉन्सेंट्रेट ऑन ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म. ठीक है, अब ऑक्टाहेड्रल में, ऑक्टाहेड्रल में सिंपली अगर स्ट्रक्चर देखे तो एक स्क्वायर प्लेनर रहेगा ऊपर और नीचे. अब ऊपर और नीचे वाला ग्रुप अगर अलग है तो विल इट हैव अ पॉस? नो, प्लेन ऑफ सिमेट्री. बिकॉज अब जब कट करेंगे तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट तो सेम है, लेकिन ऊपर वाला पार्ट इज डिफरेंट फ्रॉम नीचे वाला पार्ट, मतलब इट विल नॉट बी सिमेट्रिकल. इसकी वजह से यहां पर ओ आई पॉसिबल होगा. एंड जी आई एनी वे सिक्स लिगेंड्स हैं, मतलब आप अलग अलग अरेंजमेंट्स में अगर करोगे तो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म पॉसिबल होगा. मतलब इन शॉर्ट ओ आई के लिए वी आर सॉरी कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स के लिए वी आर गोइंग टू डिस्कस बोथ ऑफ देम. दिस इज द फर्स्ट पार्ट विच नीड्स टू बी अंडरस्टूड. एक बार फिर से, व्हेन वी टॉक अबाउट स्टीरियो आइसोमेरिज्म फॉर द कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स, कॉमनली वी आर रिफरिंग टू कोऑर्डिनेशन नंबर फोर एंड सिक्स. For the coordination number 4, in the square planar complex where the ligands are attached in the same plane, we will have GI possible, but OI is not possible because the ligands have a symmetry with respect to the central metal atom, POS, plane of symmetry. ठीक है, tetrahedral arrangement में यहाँ पे GI possible नहीं होगा because the ligands are placed at same angle with respect to each other. ठीक है, एंड ओ आई शुड हैव बीन पॉसिबल, बट देर आर नो इंसिडेंसेज वेयर इट इज बीइंग रिजॉल्व्ड. एंड कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स में बोथ ऑफ देम विल बी स्टडीड इन डिटेल. ठीक है, तो अब लेट्स स्टार्ट विद फर्स्ट सेक्शन, दैट इज कोऑर्डिनेशन नंबर इक्वल टू 4, एंड वी विल कॉन्सेंट्रेट ऑन स्क्वेयर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस. ठीक है, एक मिनट. अब कोऑर्डिनेशन नंबर 4 में जीआई बताने के लिए जो चार लिगेंड्स हैं, अगर मैं उन चारों लिगेंड्स को सेम रखता हूं, मतलब एम अटैच्ड विद ए ए ए ए, विल दिस शो जीआई? इफ इट्स द लिगेंड्स जीआई, मतलब क्या, सिस एंड ट्रांस ना, तो जो दो लिगेंड्स हैं वो आइदर सेम साइड पे होगा या ऑपोजिट साइड पे. अब चारों लिगेंड सेम है तो क्या सेम साइड क्या ऑपोजिट साइड, मतलब सबसे पहली बात एम ए फोर एन प्लस माइनस. अब ये रिप्रेजेंटेशन समझ लो,
स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी स्मॉल डी जो स्मॉल लेटर्स है दे इंडिकेट यूनिडेंटेड लिगेंड्स या मोनोडेंटेड लिगेंड्स जिसका डेंटिसिटी 1 होगा. ठीक है, कैपिटल लेटर्स में अगर मैं ए लिखता हूं कहीं पे ए ए कैपिटल में, इसका मतलब वो बाइडेंटेड लिगेंड होगा, जैसे हमने ई एन देखा था इथाइलिन डायमाइन. ठीक है, ए बी लिखता हूं इसका मतलब भी बाइडेंटेड लिगेंड होगा, लेकिन जो डेंट करने वाले एटम्स है वो डिफरेंट होंगे. तो ये नोटेशंस क्लियर है. छोटे ए बी सी डी मोनोडेंटेड लिगेंड्स होंगे, कैपिटल वाले डबल ए तो बाइडेंटेड और ए बी भी बाइडेंटेड बट डिफरेंट एटम, उसके ऊपर नहीं आएगा आपको. ठीक है, तो सिर्फ ये नोटेशंस है जो ध्यान में रखना है. तो अब सबसे पहले एम ए फॉर एन प्लस माइनस में ये पॉसिबल नहीं होगा. ठीक है, अगर मैं एक चेंज करके बी रख देता हूं फिर भी पॉसिबल नहीं होगा, बिकॉज यहां पे दो लिगेंड्स ऑपोजिट तो है बट यहां पे वो सेम साइड और ऑपोजिट साइड वाला कॉन्सेप्ट जो है नहीं आएगा. मतलब अगर मैं कॉम्प्लेक्स की बात करूं एज एम ए थ्री बी देन ऑल्सो इट विल नॉट हैव द जी आई पॉसिबल. ठीक है, तो अब ए टू बी टू मतलब अगर दो लिगेंड्स ए है और दो बी है इसमें होगा जी आई? कैसे? ए ए एडजेसेंट पे है और मैं एक और स्ट्रक्चर आइसोमर बना सकता हूं जिसमें ए बी को ऑपोजिट पे रख सकता हूं. मतलब यहां पे ए फिक्स कर दिया, इन दोनों को एक्सचेंज कर लो तो यहां बी यहां ए और यहां बी. अब क्या होता है यहां पर ए ए ऑन द सेम साइड इज सिस, ए ए ऑन द ऑपोजिट साइड इज ट्रांस. मतलब नाउ दे आर ज्योमेट्रिक आइसोमर्स ऑफ ईच अदर. समझा? क्लियर? तो पहली बात तो ये कर दी हमने कि इसके लिए जी आई पॉसिबल नहीं होगा. मतलब स्क्वायर प्लेनर के लिए जी आई होने के लिए आउट ऑफ द फोर मोनोडेंटेड लिगेंड्स टू शुड बी डिफरेंट इन पेयर्स, मतलब ए ए एंड बी बी टाइप. इसलिए फर्स्ट जो एग्जाम्पल आता है आपके सामने एम ए टू बी टू एन प्लस माइनस. अब ये जितना जनरलाइज करके आप समझोगे उतना बेटर है. मतलब मान लो आपके पास कोई एग्जाम्पल दिया है जैसे पी टी सी एल टू एन एच थ्री ट्वाइस, ठीक है, एन प्लस टू. तो इसको जनरलाइज कैसे करोगे? दिस इज एम ए टू बी टू प्लस माइनस एन, मतलब चार्ज जो है वो कटायनिक अनायनिक कॉम्प्लेक्स कुछ भी हो सकता है. ठीक है, इसका मतलब यहां पर ये वाला कॉम्प्लेक्स अगर दिया और इसके ज्योमेट्रिक आइसोमर्स पूछा है तो खाली इसका जो आंसर रहेगा वो आपको लिख लेना है, और जो स्ट्रक्चर मैं बना रहा हूं उसको भी आप वैसे ही फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो. सो दिस इज द एडवांटेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग द जनरल पार्ट. सो द फर्स्ट आइसोमर ऑफ दिस विल बी अ कॉम्प्लेक्स इन विच द टू एज आर ऑन द सेम साइड एंड सेकेंड विल बी in which the A's are on the opposite side. So obviously even the B's will on be on the opposite side. This will be called as the cis and this will be called as the trans. And then you can put a bracket with the charge that I'm not showing now. Samjha? To yahan par pucha jaye aapse GI kitne hai? Geometric isomer? Do. OI? Zero. To possible hi nahi hota hai, to obviously zero. To total? Two. Two hi honge. अब ये क्यों लिख रहा हूं उसका रीजन है आगे बताता हूं. ठीक है, स्क्वायर प्लेनर में तो वैसे भी ओ आई होता ही नहीं है, मतलब ओ आई इज गोइंग टू बी जीरो एवरीवेयर. ये मेन आपको ऑक्टाहेड्रल के लिए बहुत काम आएगा. ठीक है, नेक्स्ट इफ आई हैव एम ए टू बी सी इट विल शो. अब यहां पे अरेंजमेंट एम टू एज ऑन द एडजेसेंट. जनरली स्ट्रक्चर लिखने के लिए एक ट्रिक फॉलो कर सकते हो दैट सिमिलर लिगेंड्स को हमेशा बाजू में रखो और जो डिफरेंट लिगेंड्स हैं उनको बाकी जगह पे प्लेस कर दो. ठीक है, अब दूसरा स्ट्रक्चर लिखने के लिए एक्सचेंज जो है वो आप हमेशा डिफरेंट लिगेंड्स का एडजेसेंट साइड से करोगे. डिफरेंट लिगेंड एडजेसेंट साइड, मतलब यहां पे ए का एक्सचेंज कभी नहीं करना है. ए सी यस, बी सी डिफरेंट लिगेंड्स एक्सचेंज कर सकते हैं, बट अगर मैं BC को एक्सचेंज करूं स्क्वायर प्लेनर में कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, बिकॉज C ऊपर लिख लो B नीचे रख लो स्ट्रक्चर डिफरेंट नहीं होगा. बट अगर मैं AC को एक्सचेंज करता हूं
तो मुझे स्ट्रक्चर मिल रहा है डिफरेंट, चेक कर लेने का। यहाँ पे ए मैंने एक्सचेंज किया, तो यहाँ सी, यहाँ ए और यहाँ बी, मतलब पॉसिबल स्ट्रक्चर्स कितने आएंगे? दो ही आएंगे, बिकॉज ये एक्सचेंज विल नॉट गिव यू अ डिफरेंट स्ट्रक्चर ना। तो जब स्ट्रक्चर डिफरेंट नहीं है, इट इज नॉट एन आइसोमर। इफ द स्ट्रक्चर इज डिफरेंट, इट्स एन आइसोमर। ठीक है, तो यहाँ पे बी सी को एक्सचेंज करके कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, और एक्सचेंज ए सी का किया तो मुझे डिफरेंट स्ट्रक्चर मिल रहा है। तीसरी बात, यहाँ पे जब भी डिफरेंट लिगेंड्स ऑपोजिट साइड पे हो तो भी एक्सचेंज नहीं करने का, क्योंकि अगर आपने एक्सचेंज कर भी दिया, मान लो मैं करके दिखा दूं, तो यहां पर क्या आएगा, ए ये एक्सचेंज किया तो ए बी एंड सी, इज दिस एंड दिस स्ट्रक्चर सेम? यस, खाली देख लो ए ए और बी सी आजू बाजू में स्ट्रक्चर सेम ही है, मतलब जो रूल है वो आपको हमेशा एक डिफरेंट स्ट्रक्चर देगा। तो रूल क्या है, हमेशा पहली बात सिमिलर लिगेंड्स एडजेसेंट साइड पर रखने का, एडजेसेंट बाजू बाजू में। एक्सचेंज करने का रूल सबसे पहले सिमिलर में होता ही नहीं है, करना ही नहीं है, करोगे तो डिफरेंट लिगेंड्स में करना है, और डिफरेंट लिगेंड्स में भी कब करोगे, व्हेन दे आर ऑन द एडजेसेंट साइड नॉट ऑपोजिट साइड। फर्स्ट पॉइंट, सिमिलर लिगेंड्स प्लेस एडजेसेंट साइड, डिफरेंट लिगेंड्स यू हैव यू कैन एक्सचेंज बट ओनली ऑन द एडजेसेंट साइड। तो ये रूल्स के हिसाब से मुझे जो दूसरा स्ट्रक्चर मिलेगा वो एक ही पॉसिबल होगा, मतलब इसके टोटल आइसोमर्स होंगे वापस दो, एंड इट विल हैव नो ऑप्टिकल आइसोमर्स। मतलब अगेन जी आई इज टू, ओ आई इज जीरो, एंड द टोटल आइसोमर्स विल बी टू। अब थर्ड, थर्ड में वी हैव अ कॉम्प्लेक्स इन विच द सेंट्रल मेटल एटम इज अटैच्ड टू ए बी सी डी, मीनिंग ऑल मोनोडेंटेड लिगेंड्स बट डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर। अब यहाँ पे पहला एग्जाम्पल, पहला स्ट्रक्चर तो मैं सीधा सीधा, चारों अलग ही है तो कैसे भी प्लेस करो कोई प्रॉब्लम ही नहीं, एम ए बी सी डी। ठीक है, अब एक्सचेंज की अगर बात करते हैं तो रूल के हिसाब से कितने एक्सचेंज पॉसिबल है यहाँ पर? ए कैन बी एक्सचेंज विद बी, ए कैन बी एक्सचेंज विद सी, कैन ए बी एक्सचेंज विद डी? नो, ऑपोजिट साइड पे एक्सचेंज नहीं करना है। आप करके देखो, आपको स्ट्रक्चर अलग मिलेगा। तो मैंने आपको रूल बता दिया है, फॉलो करो। इफ यू आर नॉट सेटिस्फाइड, गो होम, ड्रॉ द स्ट्रक्चर्स, यू विल अंडरस्टैंड दैट यू आर गेटिंग द सेम स्ट्रक्चर। सो एनीवेज, विद द रूल, हाउ मेनी एक्सचेंजेस आर पॉसिबल? ए विद बी एंड ए विद सी। तो अगर मैं यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाऊ, तो एक्सचेंज किया तो यहाँ पे बी ए, यहाँ सी डी। ठीक है, एंड एक और स्ट्रक्चर में एक्सचेंज हमने क्या बोला है, ए के साथ सी। तो ए के साथ सी मतलब यहाँ सी, यहाँ ए और यहाँ पे बी और डी। और रेफरेंस हमेशा आपको पहले कॉम्प्लेक्स को ही रखना है, विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट कॉम्प्लेक्स जो भी एक्सचेंज कर रहे हो उससे स्ट्रक्चर्स बनाते जाना है। मतलब ये पेरेंट है और ये बाकी उसके सारे चाइल्ड है या आइसोमर्स है, समझा? अब यहाँ देखोगे तो स्ट्रक्चर अलग कैसे है, यहाँ ए के सामने कौन है, यहाँ ए के सामने कौन है और यहाँ ए के सामने कौन है? Definitely all are different from each other, meaning the total isomers when the complex is having four monodentate ligands in a square planar arrangement, the GI is equal to 3OI is 0 and the total again will be 3. So, ये एक important example था। ठीक है, इस केस में हम cis trans वाला nomenclature नहीं assign कर सकते because the ligands are all different from each other. ठीक है, तो दे आर सिंपली द ज्योमेट्रिक आइसोमर्स ऑफ ईच अदर। ठीक है, अब एग्जांपल में हम देखते हैं ऑफ बाइडेंटेड लिगेंड्स, मीनिंग आई हैव अ टाइप एम ए ए ट्वाइस विथ एन प्लस माइनस। द बाइडेंटेड लिगेंड्स वो होता है जो डेंट करता है फ्रॉम टू डोनर साइड्स, और जब डेंट करेगा तो सेंट्रल मेटल से वो एक साइक्लिक रिंग बनाएगा, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड Chelation, and the complex formed would be called as a chelate. ठीक है, मतलब structure बनाने के लिए M donor side A जो आपस में तो bond करेगा, अब dent करेगा तो ये chelate बना रहा है ऐसे। ठीक है, similarly A type का bidentate ligand है, again dent करेगा तो ये इस तरह से बनाएगा, बराबर? Now tell me, is this arrangement giving you a geometric isomer? क्योंकि ज्योमेट्रिक आइसोमर बनाने के लिए
या अरेंजमेंट में जो लिगेंड्स के डोनर साइट्स हैं वो अलग होने चाहिए, मतलब MAA2 टाइप का कॉम्प्लेक्स विल नॉट शो GI. तो यहाँ पे एक और ऐड कर रहा हूँ, MAA ट्वाइस N प्लस माइनस, ये भी नहीं दिखाएगा. अब अगर इसमें मैं AA की जगह AB कर दूँ, बताएगा? क्योंकि अब मैंने दोनों साइड अलग कर दिया है. तो इधर मैं रख देता हूँ B और इधर भी B, ये एक हो गया. दूसरा आइसोमर कैसे बनाएंगे? ABB है. ABB है, मतलब यहाँ पे देखोगे तो AA एडजेसेंट पे आ गया और दूसरा स्ट्रक्चर में A ऑपोजिट पे आना चाहिए. मतलब आपका A B यहाँ डेंट किया और यहाँ पे क्या लिखोगे? B A, ये तो आपस में कनेक्टेड ही है ना. इट्स सिमिलर टू NH2 CH2 CH2 NH2 और फिर N डेंट कर रहा है. एक बार समझ में, जो एग्जांपल हमने लिया था उसको खाली जनरलाइज कर रहे हैं, ठीक है. और यहाँ पे डेंट करके ये बनाएगा. अब देखो A ऑपोजिट पे आया, A एडजेसेंट पे है, ये सिस है, वो ट्रांस है. क्लियर? वंस अगेन इन दिस द जी आई इज इक्वल टू टू ओ आई इज जीरो, टोटल विल बी इक्वल टू टू आइसोमर्स. क्लियर? तो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्सेस में दीज आर द फोर मेन एग्जांपल्स जिसमें ज्योमेट्रिक आइसोमर्स पॉसिबल होता है विद सिस एंड ट्रांस का अरेंजमेंट. इज दिस क्लियर? नाउ मेन पार्ट जो है वो पूरा ऑक्टाहेड्रल है. स्क्वायर प्लेनर तक कोई प्रॉब्लम ही नहीं है बिकॉज सबसे सिंपलेस्ट पार्ट है, क्योंकि स्क्वायर प्लेनर में जी आई होता है, ओ आई नहीं होता है. टेट्राहेड्रल में जी आई नहीं होता है और ओ आई थियोरेटिकली पॉसिबल, प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल. सो इन कोऑर्डिनेशन नंबर फोर बेसिकली वी जस्ट फोकस ऑन ओनली द जी आई एंड दीज आर द वेरियस एग्जाम्पल्स, ठीक है. कोऑर्डिनेशन नंबर इक्वल टू सिक्स, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है ये. इट इज बेसिकली अ स्क्वायर प्लेनर टाइप जिसमें एम is bonded with four ligands in the same plane, one above and one below. ठीक है? अब इस octahedral में is there a plane of symmetry? Yes, yes. Upper and lower are the same. If up and lower are the same, it will have a pos, plane of symmetry. So the opposite side ligands which are placed opposite to each other, that is called one trans pair. क्या बोलते हैं? Trans, trans pair, pair मतलब जोड़ी. ठीक है, अब ये दो जो है दैट विल ऑल्सो बी अ ट्रांसपेयर एंड दिस टू विल ऑल्सो बी अ ट्रांसपेयर. वो पॉसिबिलिटीज अलग अलग है, वो मैं बताता हूँ. बट जो ऑपोजिट में लिगेंड्स हैं उनको बोलते हैं ट्रांसपेयर. ठीक है, अब लेट्स से आई हैव एन ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स ऑफ द टाइप एम एक्स टू वाई टू जेड टू. स्मॉल लेटर्स में लिखा है, मतलब दे आर मोनोडेंटेड लिगेंड्स. ठीक है, अब इसके अरेंजमेंट में लेट से आई हैव एम विथ एक्स एंड वाई ऑन एडजेसेंट एंड जेड ऑपोजिट टू ईच अदर. ठीक है, सिमिलरली आई कैन हैव एम विथ एक्स जेड एंड ऑपोजिट में वाई एंड और एक अरेंजमेंट में मेरे पास वाई जेड और यहाँ पे एक्स और एक्स. ठीक है, इस केस में x एडजेसेंट पे आया, z ऑपोजिट है, y एडजेसेंट है. यहाँ पे y ऑपोजिट में है, बाकी दो एडजेसेंट और वहां पे x ऑपोजिट में है. ये तीन टाइप के ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर या अरेंजमेंट्स बनाए, बराबर. अब इफ आई टॉक अबाउट द अरेंजमेंट विथ रिस्पेक्ट टू द प्लेनर, तो ये मेरा एक प्लेन में आ गया और ये ऊपर और नीचे. विल दिस हैव अ पॉस, प्लेन ऑफ सिमेट्री? यस. इनफैक्ट सेकेंड में और थर्ड में भी प्लेन ऑफ सिमेट्री होगा. ठीक है, अगर मैं इसको इस तरह से अरेंज कर दूं, ये भी एक ऑक्टाहेड्रन ही है ना, ये मेरा प्लेन हो गया और ये ऊपर और नीचे. नो प्लेन ऑफ सिमेट्री नाउ, बिकॉज नाउ इफ यू कट इट, एक्स एंड जेड ऑपोजिट में आ गया, समझा. सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे इसको इस तरह से अरेंज कर दूं, क्या कमेंट करूं? नो प्लेन ऑफ सिमेट्री. इसका मतलब ऑब्जर्वेशन क्या है? अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री देखना है तो आपका जो एक पैर है वो हमेशा ऑपोजिट में होना चाहिए. इस केस में अगर देखोगे इस प्लेन से, एक्स जेड सेम है कि डिफरेंट?
Y, y? Same. X, z? Different. इस प्लेन में x x सेम, y z डिफरेंट, y z डिफरेंट, बराबर। तो आपको यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री देखने के लिए एनालाइज करना पड़ेगा कि जो लिगेंड्स हैं उनका अरेंजमेंट किस तरह से हो रहा है, ठीक है। अब यही पॉसिबल अरेंजमेंट्स को हम एनालाइज करते हैं विद रिस्पेक्ट टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉम्प्लेक्सेस। तो अगेन सबसे पहले अगर आई हैव अ कॉम्प्लेक्स ऑफ ऑक्टाहेड्रल of the type MA6N plus minus, where all are same ligands, will it show GI or OI? No. सारे के सारे same है तो नहीं बताएगा। अच्छा, if I have MA5B type, एक different color, तो भी नहीं बताएगा। मतलब दिखाने के लिए at least दो तो different होने चाहिए, because वो दो different either opposite में हो सकते हैं या adjacent में, तब जाके cis और ट्रांस की पॉसिबिलिटी आएगी। मतलब पहली बात तो ये कॉम्प्लेक्सेस को रूल आउट करना है, ठीक है। तो सीधा सीधा क्वेश्चन बहुत बार आता है कि आपको कॉम्प्लेक्स दिया है और पूछा गया है क्वेश्चन में विल इट शो जी आई ओ आई और स्टीरियो आइसोमर्स, ठीक है। तो पहले जो रूल आउट कर दिया है वो याद रखो कि इसमें जी आई या ओ आई पॉसिबल होगा ही नहीं, ठीक है। अब बात करते हैं एग्जाम्पल नेक्स्ट में, एम ए फोर बी टू एन प्लस माइनस, ठीक है। अब इस केस में मुझे सिस बनाना है तो अरेंज कैसे करें? सिस मतलब यहां पे ए को तो आप अरेंज कर लो इस तरह से, दूसरा बी एडजेसेंट में रखना है मतलब यहां पे रख दो और बाकी ए और ए, ठीक है। तो ये मेरा स्क्वायर प्लेनर हो गया और ऊपर नीचे ए ए। दूसरा अरेंजमेंट में क्या करेंगे? अब मैंने इंटरचेंज की बात की थी, तो इंटरचेंज में क्या बोला था कि जो सिमिलर लिगेंड्स हैं उनको इंटरचेंज नहीं करना है। एडजेसेंट में भी अगर करोगे तो दे हैव टू बी डिफरेंट, मतलब यू कैन इंटरचेंज ए एंड बी, सेम है नहीं करोगे, इसको इससे करा तो सेम ही होगा। मतलब अगर यहाँ पे इसको मैं इसके साथ इंटरचेंज करूँ, विल इट गिव मी अ डिफरेंट स्ट्रक्चर? Yes. Yes, because my B's are on the same side. In that case, they will be on the opposite side. मतलब I will have A with B, यहाँ पे A, यहाँ पे B. Correct? And A, A. I've just interchanged the, sorry. I've interchanged यहाँ पे A और यहाँ पे B. तो B और B, यहाँ पे B और B. B के हिसाब से एनालाइज करना है, ठीक है। अच्छा, विल दिस शो ओ आई ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म? अगर इसको मैं प्लेन से काटूँ तो ए तो सेम है, इसको भी प्लेन से काटूँ तो ए सेम है, मतलब ये ओ आई नहीं बताएगा। तो एम ई फोर बी टू टाइप ऑफ ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स विल नॉट शो ओ आई, इट विल ओनली शो जी आई। तो अगर पूछा जाए जी आई कितने? दो। ओ आई कितने? जीरो। और टोटल कितना हो गया? टोटल विल बी जस्ट टू, ठीक है। अब आगे वेरिएशन देखते हैं। सेकेंड केस में एम ए थ्री बी थ्री, अब छह मोनोडेंटेड लिगेंड्स जिसमें दो टाइप के डिफरेंट लिगेंड्स हैं ए थ्री बी थ्री टाइप। स्ट्रक्चर, पहला स्ट्रक्चर डिफॉल्ट हम कैसे बनाएंगे? ए को एडजेसेंट में रखो और बी को एडजेसेंट में रखो, तीनों ए तीनों बी एडजेसेंट, ये पहला डिफॉल्ट स्ट्रक्चर, ठीक है। दूसरे स्ट्रक्चर में इंटरचेंज की बात करता हूं तो ये दोनों तो इंटरचेंज नहीं कर सकते, इसको इसके साथ yes. Yes. इसको no. नहीं। अच्छा, कहना इंटरचेंज दिस टू? यस, बिकॉज स्क्वायर प्लेनर में एंगल्स जो होते हैं वो इन द प्लेन 90 होते हैं, अबव एंड बिलो द प्लेन भी 90 ही होते हैं, मतलब वो इंटरचेंज पॉसिबल है। अब उसे डिफरेंट स्ट्रक्चर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, दैट यू हैव टू एनालाइज। तो इफ लेट्स से आई इंटरचेंज दिस, बी यहाँ पे आ जाएगा, अब बीज जो है ऑपोजिट पे आ गया, ऑपोजिट पे आ गया मतलब ये डिफरेंट स्ट्रक्चर मिल गया। तो आई ड्रॉ स्ट्रक्चर इन विच आई हैव इंटरचेंज दिस, सो ए के साथ अभी बी आ जाएगा, इधर इंटरचेंज किया ना, हाँ सर, ये बी और यहाँ पे ए, ऊपर ए नीचे बी, ठीक है। और कोई स्ट्रक्चर? थ्री एडजेसेंट बीज इन द सेम प्लेन, इन द सेम प्लेन,
That will not be a different structure because all the three B's are at 90 degree. And in the plane B, 3 B rakhoge, they will be at 90 degree. But these are mutually perpendicular to each other, na? You are saying a structure in which three B's in the plane, yahan pe A, yahan pe A, yahan pe A. Yeah. अब यहाँ पे देखो बी बी एडजेसेंट में बी ए एडजेसेंट में और डबल ए तो यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बी बी एडजेसेंट फिर यहाँ ए ए ऑपोजिट ए ए ऑपोजिट इसमें है ए ए अपोजिट बी बी एडजेसेंट और ए बी ये सेम ही स्ट्रक्चर है देख लो बी इज एडजेसेंट बी इज एडजेसेंट ये वाला ही है ना हाँ, तो वही मैंने बताया कि आप कोई भी और पॉसिबिलिटी देखो वो जो हमने स्ट्रक्चर बनाया उसे मैच होना ही है इट अपीयर्स टू बी डिफरेंट इसलिए जो रूल बोला है वो फॉलो करो एज सिंपल एज दैट वो हम डिस्कस करेंगे अच्छा स्ट्रक्चर दो ही होंगे बेसिकली आप कोई भी और तरह के अरेंजमेंट सोच लो नहीं होने वाला है वो सो एम ए यहाँ पे B, यहाँ पे A, B ऊपर A, नीचे B, ठीक है तो जो एक्सचेंज का रूल मैंने बताया वो बहुत इंपॉर्टेंट है सिमिलर लिगेंड्स को एक्सचेंज करके कोई अलग स्ट्रक्चर नहीं मिलता एडजेसेंट में भी एक्सचेंज करोगे तो इट हैज़ टू बी विद द डिफरेंट लिगेंड्स ठीक है एंड जो एक्सचेंज करोगे वो ऑपोजिट से कभी नहीं करोगे बिकॉज इट डजेंट मेक एनी सेंस बिकॉज इट विल नॉट गिव यू एन आइसोमर ठीक है अच्छा इस पार्ट में अगर आप ये तीन A's को ज्वाइन कर दो Like this. So in the octahedron, it actually shows one of the face of the octahedron like this. ये दो एक plane में है और एक ऊपर तो ये देखो एक face बना octahedron का इसीलिए MA3B3 में जो cis वाला है उसको हम बोलते हैं facial isomer या फिर fac बोलते हैं fac. Facial मतलब सिस की जगह एक नया वर्ड फेशियल बिकॉज इट रिफर्स टू द फेस ऑफ द टेट्राहेड्रन ठीक है दूसरी तरफ अगर यहां देखोगे तो दिस इज कॉल्ड मेरीडियोनल आइसोमर जिसको शॉर्ट में मर बोलते हैं सो दीज आइसोमर्स आर कॉल्ड फैक मर आइसोमर्स सिमिलर टू सिस ट्रांस आइसोमर ये मेरीडियोनल इज रिफरिंग टू द प्लेन विच इज पासिंग थ्रू द मेरिडियन ऑफ द ऑक्टाहेड्रन मतलब अब अगर तीन एज को आप ज्वाइन करते हो Like this, so it will be basically relating to a plane which is passing through the meridian. That's why it is called meridional. Okay, again, optical isomerism ke liye we need to see the plane of symmetry. Is this showing the plane of symmetry? अगर ये plane ले ले तो ऊपर और नीचे अलग है. मतलब ये OI बताना चाहिए कि नहीं चाहिए? अब जब हम प्लेन ऑफ सिमेट्री देखते हैं तो वी हैव टू सी द प्लेन ऑफ सिमेट्री विद रिस्पेक्ट टू ऑल द प्लेन्स पॉसिबल आप सिर्फ एक प्लेन देखकर नहीं बता सकते हो जैसे मैंने यहाँ पर देखो एक ही ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट के तीन प्लेन्स बनाए हैं सुनो ये तीन प्लेन्स बनाए हैं तो अगर मैं ये प्लेन देखता हूं तो इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं आ रहा है इस प्लेन को कंसिडर करो तो भी ए बी ऑपोजिट है अलग है और इस प्लेन को कंसिडर करो तो भी ए बी ऑपोजिट है अलग है ठीक है एक और प्लेन सोच सकते हो आप एक और प्लेन हाँ ये वाला प्लेन या फिर एक और प्लेन यहां पे ऐसे सोच सकते हो अगर ऐसे वाला प्लेन सोचा तो इसमें ए बी और ए बी दोनों ऑपोजिट पे आ गया और ए बी का अगर प्लेन तोड़ोगे तो ए का हाफ ऊपर ए इज बेसिकली मैंने बोला ना स्फीयर तो अब जब तोड़ोगे तो ए का आधा पार्ट ऊपर आधा नीचे सिमेट्री है और उसके दोनों तरफ ए बी और ए बी मिरर इमेज में सेम आ रहा है मतलब देयर इज अ सिमेट्री ऐसा ये वाला प्लेन तोड़ो दिस वन मतलब डायगनली एक डायगनल प्लेन भी होता है ना ये M है और ये दो लिगेंड्स हैं ऐसे तोड़ा तो ऐसे तोड़ा तो इसका हाफ पार्ट इसका हाफ पार्ट इसका हाफ पार्ट इसका हाफ पार्ट और बाद में बाकी जो लिगेंड्स हैं वो दोनों मिरर इमेज में ही है सेम प्लेन ऑफ सिमेट्री डज नॉट पास थ्रू एनी ऑफ द ए और बी
which AB? It is passing only through this AB, the other two is not. There are infinite planes in a arrange in a structural arrangement. So you have to analyze all the planes. तो पी ओ एस जो है वो इनफाइनाइट होता है. मैंने दो चीज बताया था, एक पी ओ एस दूसरा सी ओ एस. एक प्लेन ऑफ सिमेट्री होता है, दूसरा सेंटर ऑफ सिमेट्री. किसी भी मॉलिक्यूल का सेंटर ऑफ सिमेट्री एक ही होता है, विच इज पासिंग थ्रू द सेंटर. सेंटर ठीक है, एंड प्लेन ऑफ सिमेट्री एक से ज्यादा, मतलब बहुत सारे हो सकते हैं. तो हर एंगल से आपको सोचना पड़ेगा. इसलिए फाइनली जस्ट याद रखो कि एम ए थ्री बी थ्री में there is only GI possible with the isomers 2, OI not possible with 0, and the total stereoisomers will be taken as 2. And the isomers in this special case are called FAC-NMR. Only MA3B3 type ke isomers ko hi FAC-MR facial meridional isomers bolte hain. Ye yaad rakhna. Theek hai? Ab next mein. MAA twice A2. Iska matlab kya? There are two bidentate ligands and two monodentate ligands. अब इसमें arrangement एक तो कैसे कर सकते हैं? Bidentate सब एक plane में. मतलब अगर मैं यहाँ पे A A लिखू तो पहले तो A को join कर दो और फिर dent करो M से. आप arrows नहीं बताओगे तो भी चलेगा, मैं just denticity के हिसाब से बता रहा हूँ. Similarly यहाँ पे bidentate को रखो और डेंट करो टू द मेटल फॉर्मिंग अ क्लियर कंपाउंड. ठीक है, और ए इसको ऑपोजिट में रख दो. ठीक है, विल दिस शो जी आई? नो. कैन आई मेक द टू एज ऑन द ऑपोजिट साइड इन द अरेंजमेंट, सॉरी ऑन द एडजेसेंट साइड इन द अरेंजमेंट? वॉट एंगल इज दिस? 90. डेंट कर रहा है प्लेनार में, ये एंगल हमेशा 90 होता है. और ऊपर अगर मैं परपेंडिकुलर रखूं तो 90. तो कैन आई प्लेस अ बाइडेंटेड लिगेंड का वन डोनर साइड हियर एंड वन डोनर साइड हियर? सुनना, अ बाइडेंटेड लिगेंड विथ वन डोनर साइड ऊपर एंड वन डोनर साइड इन द प्लेन रख सकते हैं? क्वेश्चन यही है. तो कर सकता है कि नहीं? वो क्वेश्चन सिंपल है कि यहाँ से डोनर साइड डोनेट करेगा और यहाँ से भी डोनेट करेगा, एंगल क्या बना रहा है? इज इट सिमिलर टू दिस? आप खाली इन तीनों को मैंने क्यों बनाया है वही समझने के लिए कि यहाँ पर ये प्लेन जो है ना, हम हमेशा ऐसे ही देख रहे हैं, ये प्लेन है एक ऊपर एक नीचे, बट उसी ऑक्टाहेड्रल अरेंजमेंट में इसको भी एक प्लेन बोल के ऊपर नीचे बोल सकते हैं और ये भी एक प्लेन है विथ द लिगेंड्स वाई एंड जेड ऑपोजिट. तो तीन प्लेन्स तो डायरेक्ट यहां पर मैंने बताया है, समझा? मतलब यहां पर आई कैन अरेंज ये छह पहले यूनिडेंटेड के हिसाब से कर लो और यहां पे मैं ए ए को रखता हूं ऐसे और डेंट करता हूं. इट्स पॉसिबल बिकॉज दिस इज नाउ अ प्लेन. ये देखो, अब सीधा सा क्वेश्चन का आंसर है, ये इस तरह से डेंट कर सकता है बिकॉज ये एक प्लेन है, मतलब ए इज इन द सेम प्लेन ना. ठीक है, यू कैन प्लेस द एज ऑन ऑपोजिट एंड देन डेंट इट, बिकॉज अगर इस तरह का डेंटिंग किया तो जो एंगल बनेगा रिंग का वो 180 डिग्री बन जाएगा. ये जब डेंट कर रहा है तो एंगल कितना बन रहा है? आजू बाजू में. अगर मैंने एक ए को इधर रखा और उसी के बाइडेंटेड के ए को इधर रखा और डेंट किया तो 180 डिग्री का एंगल बनाता है, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है. इट डजंट गिव द स्टेबिलिटी. ठीक है, सो अब यहां पे ए ए को इस तरह से डेंट किया, यहां पे भी ए ए डेंट और ए, सो ये तो सेम ही बन गया. हमें दो एज को एडजेसेंट पे रखना है, तो पहले ये रख दो और फिर इधर अरेंज कर दो अपना ए ए एंड डेंट. यहां पे अरेंज कर लो ए ए एंड डेंट. विच प्लेन? इन दिस आई कैन से दिस इज द प्लेन इन विच द बाइडेंटेड लिगेंड्स आर प्लेस्ड. इसमें आप कंसिडर कर लो ये वाला एक प्लेन है, ये वाला एक. तो मैंने क्या बोला आपको, आप एक लिगेंड ऊपर डोनर साइड और एक यहां पे रख सकते हो, क्योंकि एनी वेज जो एंगल वो बनाएगा वो 90 डिग्री होगा.
मतलब दैट इज पॉसिबल अरेंजमेंट बिकॉज इट्स सिमिलर टू व्हाट वी आर ड्रॉइंग इन द फर्स्ट केस. एसेंस लिगेंड्स आर ऑल ऑफ द सिमिलर टाइप. कैन आई से दिस इज ऑफ द टाइप MA6 ओनली? जहां पर समझो ये सब मोनोडेंटेड लिगेंड्स होते हैं इक्विवेलेंट समझने के लिए, ठीक है? मतलब ये सब अगर मोनोडेंटेड होते तो ये MA6 टाइप का अरेंजमेंट होता. अब क्योंकि यहां पर बाइडेंटेड लिगेंड आ गया इसलिए इसका GI पॉसिबल हुआ और ये दोनों GI है. दिस इज ट्रांस, दिस इज सिस, ठीक है? नाउ टेल मी विल दिस शो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म? इसकी बात करते हैं. इसमें कौन सा प्लेन है जो सिमेट्री दे रहा है? ये काट लो तो ये और ये इक्वल है, मतलब प्लेन ऑफ सिमेट्री है. अब यहाँ पे सिमेट्री है कि नहीं? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है. अब ये बाइडेंटेड होने की वजह से सिमेट्री नहीं आएगा बिकॉज ये किलेट बना रहा है. और किलेट बना रहा है मतलब आप यहाँ पे ये बॉन्ड्स को नहीं तोड़ सकते हो, ये तो हमेशा अटैच्ड ही रहेगा ना. जब तक वो यूनिडेंटेड लिगेंड था तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं था. अब मान लो मैं इसका जस्ट मिरर इमेज बना देता हूँ. हम OI में क्या देखते हैं? मिरर इमेज ना. इसका मिरर इमेज क्या आएगा? M, दोनों A इस तरफ शिफ्ट हो गए और ये वाला यहां पे आ गया. मतलब ये A, A एंड डेंट, ये A, A और डेंट. अब OI में एक और चीज, अगर ये दोनों एक दूसरे के ऑप्टिकल आइसोमर्स हैं then they should be non-superimposable mirror images of each other. इसका mirror image लेके देखो, एक दूसरे के ऊपर superimpose हो रहा है, मतलब ये OI नहीं बता सकता. ये दूसरा तरीका है to find optical isomers. और इस केस में ये दोनों एक दूसरे के ऊपर superimpose होते ही नहीं है, मतलब they are optical isomers. मतलब ध्यान देना आप इसको क्या लिख रहे हैं. ये तो trans है अपना, ये सिस है और ये भी सिस है. सिस में ही अगर मैंने इसको डेक्स्ट्रो बोल दिया डिफॉल्ट तो इसको लेवो बोलेंगे, समझा? तो इट्स सिस डेक्स्ट्रो विद सिस लेवो. तो मैंने पहले रूल में क्या बोला था? फर्स्ट ऑलवेज फाइंड GI एंड देन एनालाइज वेदर OI इज पॉसिबल और नॉट. क्यों ऐसा? बिकॉज अगर इसमें टोटल स्टीरियोआइसोमर्स पूछा तो आंसर 3 होगा बिकॉज जो ज्योमेट्रिक आइसोमर है उससे दो OI मिल रहे हैं. आई बात समझ में? वरना प्रॉब्लम क्या होता है, दो GI दो OI टोटल हुए 4, ये गलत है क्योंकि 1 इज कॉमन ना, उसी का तो OI बनता है. इसीलिए कोई भी स्टीरियो आइसोमेरिज्म ये ऑर्गेनिक के लिए भी इंपॉर्टेंट है. ऑर्गेनिक में भी जब फाइंड करते हो तो पहले हमेशा GI ढूंढने का, उस GI को देखने का कि उसके OI पॉसिबल है कि नहीं. तो ये सिंपल सा ट्रिक है विच इज वेरी यूजफुल एंड 100% गारंटेड सक्सेस, ठीक है? तो ट्रांस सिस के ऑप्टिकल आइसोमर्स, सिस डेक्स्ट्रो, सिस लेवो. सो फाइनल एनालिसिस क्या बोलता है? GI विल बी इक्वल टू 2. GI आर 2 ना? OI इंडिविजुअली पूछा, टोटल पूछा तो ये फर्क आ जाता है. अब इधर 2+2 4 नहीं करने का क्योंकि उस 2+2 में एक कॉमन है. इंडिविजुअल क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व करोगे, दीज आर 2 GI, दीज आर 2 OI, बट टोटली देर आर ओनली 3 स्टीरियो आइसोमर्स. इनको बोलते हैं स्टीरियो आइसोमर्स, ठीक है? फिफ्थ वाला इसके सिमिलर पार्ट में है, MAB Twice A2. ये भी एक्चुअली सिमिलर ही होगा, खाली इसमें AA की जगह AB और इसके भी आइसोमर्स 3 होंगे. इसमें अभी AA थ्राइस लिखा मतलब क्या? 3 बाइडेंटेड लिगेंड्स है, 3 बाइडेंटेड लिगेंड्स है, मतलब M के साथ. हाँ, देखते हैं. अब यहाँ पे AA, ये एक AA, ये दूसरा और ये तीसरा, ये एक अरेंजमेंट हो गया, ठीक है? अब मुझे बताओ इसका GI पॉसिबल है कि नहीं पहले, बिकॉज ऑल द लिगेंड्स आर एट इक्विडिस्टेंट एंड दे आर ऑफ सेम टाइप.
सिमिलर टू एम ए सिक्स मतलब जी आई पॉसिबल नहीं है. अच्छा इज ओ आई पॉसिबल? क्या करने का मिरर इमेज लेके देखने का, एक के ऊपर बैठता है कि नहीं, सुपर इम्पोजिबल है या नहीं? तो अगर मैं इसका मिरर इमेज लेता हूँ तो अरेंजमेंट खाली चेक करो कैसा रहेगा. नाउ दिस टू एज विल बी ऑन दिस साइड और जो एक प्लेन में है. अच्छा इस साइड में आपका जो बाइडेंटेड है वो दो बाइडेंटेड डिगेंस एक प्लेन में तो कभी नहीं होगा, बिकॉज अगर मैंने एक प्लेन में रख दिया तो तीसरे का एंगल 180 डिग्री बनेगा जो कि पॉसिबल नहीं है. इसलिए दो एक प्लेन में और बाकी इस तरह से अरेंजमेंट होगा. तो ए ए एंड दिस इज ए ए. चेक आर दे नॉन सुपर इम्पोसिबल मिरर इमेजेस, जस्ट अप्लाई कर लो, मतलब दे आर ऑप्टिकल आइसोमर्स. तो जी आई अगर पूछा तो ओ आई पूछा तो टोटल पूछा तो समझा. तो ये जो मैंने सेक्शन लिया है आई हैव कंपेयर्ड द जी आई एंड ओ आई साथ में, ठीक है.